हेलो दोस्तों, नमस्कार। जो आज मैं बहुत ही ठंड के लिए बहुत ही स्पेशल चीज़ लेके आई हूँ। जो बच्चे बूढ़े किसी भी उम्र को हो, न्यू बॉर्न से लेकर के 80 साल बूढ़े तक का मैं बताने जा रही हूँ। किसी भी उम्र के बच्चे हों या बूढ़े हों, जिसको बार बार ठंड से पर लगती है और जो परेशान रहते हैं ठंड से, मैं आज बस एक बेसिक सी चीज़ बता रही हूँ, जो से आप हमेशा इससे बचे आप रहेंगे। मैं सरसों तेल में बनाने जा रही हूँ। सरसों तेल की जो तासीर होती है गरम होती है, लहसुन की तासीर गरम होती है, अजवाइन भी गरम होती है। मैं तीनों को लेकर के मैं बनाने जा रही हूँ। इसे आप ठंड में बच्चों को पैर के तलवे में और छाती में इसे लगा कर रखें। जो बच्चे ज़्यादा छोटे बच्चे, छोटे जो उम्र के बच्चे होते हैं, ज़्यादा सर्दी खांसी से जो परेशान रहते हैं, मैं उसके लिए बता रही हूँ। हर उम्र के लिए बता रही हूँ मैं। कोई भी हो, चाहे बच्चे हो चाहे बूढ़े हो, ले आप इसे लहसुन को जो कली होती है इसे आप काट लें, पूरे अच्छे से काट लें, बारीक बारीक काट लें। ये हमारे यहाँ बहुत ही बेसिक सी चीज़ है ये। बहुत ही फेमस है बिहार में ये, और इससे हमेशा ठंड से बचाव रहता है। ये देखिए, काट लें पूरे अच्छे से ये, और उसके बाद करना हमने कुछ नहीं है, बस इसे तेल को हमने गरम कर लेना है। ये देखिए, मैंने इस पे चढ़ा दिया है गैस पे। ये आप फ्लेम एकदम बिल्कुल स्लो रखें, और आप चाहें तो पहले ही सारा चीज आप मिक्स कर लें तेल में, सारा डाल दें इसमें। फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें, एकदम स्लो रखें आप। ये देखिए, तेल में डाल दिया है मैंने। कटोरी में थोड़ा बड़ा कटोरा ले लें, उसमें मैंने डाल दिया है। उसके बाद आप लहसुन जो है, लहसुन की कली जो है जिसे मैंने काट के रखा था, इसे भी आप काट करके डाल दें इसमें। ये देखिए, और अजवाइन जो है इसे भी आप डाल सकते हैं। ये सर्दी खांसी से जो बच्चे बूढ़े जो भी हैं परेशान रहते हैं पूरी सर्दी, उसमें बहुत ही हेल्पफुल है ये। और इसे जब तक खौलाएं, जब तक ये जो लहसुन है पूरे अच्छे से लाल नहीं हो जाता, जब तक इसका जो पूरा जो गुण है पूरे सरसों तेल में आ जाएगा। सरसों तेल की जो तासीर होती है बिल्कुल गर्म होती, बहुत गर्म होती है। और अजवाइन और लहसुन तीनों चीज गर्म होती है, और ये बहुत ही फायदा करती है ठंड के दिनों में। और जो बच्चे हम हमेशा जो परेशान रहते हैं सर्दी खांसी कफ से, इसे आप क्या करें, रोज रात में इसे आप लगा कर रखें। ये देखिए पूरा अच्छे से, लेकिन इसे बॉयल होने दें आप पहले। ये देख सकते हैं थोड़ा बहुत बॉयल होने लगा है। और इसे आप सामने वहीं खड़े होके पकाएं इसे। और आप चाहें तो चम्मच से बिल्कुल आप थोड़ा थोड़ा हिला सकते हैं, मिक्स कर दें अच्छे से। ये देख सकते हैं बॉयल हो चुका है ये। मिक्स कर दे अच्छे से। ये देखिए। ये मिक्स कर ले अच्छे से आप इसे। ये देख सकते हैं बॉयल होने लगा है, और लेकिन लहसुन को हमने पूरी अच्छे से पका लेना है। ये देख रहे हैं पूरा ये बॉयल हो रहा है ये। बॉयल होने के बाद देखिए ये इस तरह से दिखेगा आपको। इसमें थोड़ा कैमरा में थोड़ा सा आ नहीं रहा है। ये देखिए इस तरह से ये पूरी से लहसुन आप देख सकते हैं पूरी तरह से लाल हो चुका है। इसे आप बच्चों के पैर के तलवे में लगाएं, सीने में लगाएं, बहुत फायदा करता है।
चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो। मेरे चैनल को प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें और एक लाइक जरूर करें। मिलते हैं इन द नेक्स्ट वीडियो।